मीटर लाओ अंदर अंदर। जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों जी, इस वक्त ये 365 वाला 3 HP का कंप्रेसर पूमा, तो इस वक्त इसमें 90 बूंद हवा हो गई है 150 लीटर के टैंक के साथ। इसको ऐसे आपने 750 एम्पेयर को चेक करना। बहुत ही बेहतरीन कंप्रेसर। झटका देना शाह भाई एक दफ़ा, झटका। ओके, बहुत ही माशाल्लाह शानदार कंप्रेसर।